जनाब, हमारे आज हो गए हैं विंग्स रेडी। तो आपको दिखाते हैं, देखें। आपने एहतियात करनी है, छींटे बड़ी पड़ी हैं तो ये ना हो कि हम जल जाएं। ये देखें, बड़ी प्यारी बोटी हो गई है बस और थोड़ी देर में नहीं रेडी है रेडी। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। थैंक यू। ये नहीं जनाब, हमारी बोटियाँ हो गई हैं रेडी। देखें ऊपर बस, देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है। ऑयल अच्छे से स्टेन किया करें, क्योंकि ऑयल जिस चीज़ में ज़्यादा होता है वो फ़ायदेमंद तो नहीं होती। ये जी, thanks for watching. Allah Hafiz. Please subscribe my channel and like the video. Thank you. Allah Hafiz. Again Allah Hafiz.